सोचिए अगर वो डॉक्टर जिसे आप भगवान समझते हैं वही मौत का सौदागर बन जाए। अगर जिस दवा को आपने अपने बच्चे की जिंदगी समझा वही उसकी मौत की वजह बन जाए। अगर एक मां की गोद सिर्फ इसलिए सूनी हो जाए क्योंकि उसने फार्मेसी से ली थी एक मामूली खांसी जुकाम की दवा, तो क्या यह सिर्फ एक हादसा है या किसी की साजिश? नमस्कार, मैं हूं अरुण जैस। ट्रायल के दवाएं सीधे बाजार में पहुंचती है और फिर पहुंचती हैं आपके शरीर में, आपके बच्चों के खून में। उस वक्त लोगों ने कहा यह तो महज एक काल्पनिक कहानी है, लेकिन कुछ ही महीनों में यह कहानी हकीकत की शक्ल लेकर राजस्थान, मध्य प्रदेश और देश के कई हिस्सों में मातम बन गई। आज हम जानेंगे कि क्या यह सिस्टम की चूक थी या जानबूझकर रची गई साजिश। दरअसल इस त्रासदी की शुरुआत होती है राजस्थान के बाद जब यह मामला सुर्खियों में आया तो तमिलनाडु के औषधि प्रशासन विभाग ने कंपनी की उत्पादन इकाई के सिरप उसके सैंपल लेकर जांच की तो SR13 बैच में हानिकारक केमिकल डाइथिलिन ग्लाइकल यानी कि DEG बहुत अधिक मात्रा में पाया गया। रिपोर्ट आई तो सबके होश उड़ गए। सिरप में मिला एक घातक केमिकल जिसे DEG कहते हैं। यह एक सस्ता लेकिन जहरीला सॉल्वेंट है जो आमतौर पर इंडस्ट्रियल उपयोग के लिए होता है, जैसे ब्रेक फ्लूइड, इंजन ऑयल और चिपकाने वाले पदार्थों में इसका इस्तेमाल होता है। और यह सिरप श्रीसन कंपनी बनाती है जिसकी उत्पाद इकाई तमिलनाडु के कांचीपुरम में है और फिलहाल इसके मालिक फरार हैं। और डॉक्टरों के अनुसार DEG शरीर में जाते ही किडनी, लीवर और न्यूरो सिस्टम को बुरी तरीके से प्रभावित करता है। और सबसे खतरनाक बात यह कि कोल्ड ड्रिंक सिरप में DEG की मात्रा 48.6% तक पाई गई, यानी कि हर चम्मच सिरप एक बच्चा की मौत का कारण बन सकता था। अब सोचिए कि वो केमिकल, वो पदार्थ जो चिपकाने वाले तत्वों में होते हैं, कैसे कैसे इस तरह के जो केमिकल जो बच्चों के लिए घातक हो सकते हैं, वो कितनी आसानी से बाजार में उपलब्ध थे। और इन मौतों में हर परिवार की एक कहानी थी जो कि आपके दिल को चीर देगी। आपके आंखों से आंसू निकल पड़ेंगे। सोचिए छोटे छोटे बच्चे जिन्होंने किसी और की लापरवाही, किसी और के लालच की वजह से अपनी जान गंवा दी। उनमें जैसे हैं अदनान, जिनकी उम्र मात्र 5 साल थी। स्कूल जाने वाला एक मासूम बच्चा, उसको खांसी हुई और डॉक्टर ने सिरप दिया और जब हालत बिगड़ती है तो नागपुर के अस्पताल में डायलिसिस पर उसको रखा जाता है और वहीं उसकी मौत होती है। फिर इसी तरीके से 3 साल का विकास, जो गांव का इकलौता बेटा था, मामूली बुखार में दवा दे दी गई उसको और 2 दिन में ही उसका शव बाहर आता है। और इसी तरह से
जबकि प्रदेश के उप मुख्यमंत्री राजेंद्र शुक्ल ने कहा था कि 9 सैंपलों की रिपोर्ट में कफ सिरप में कोई भी हानिकारक तत्व तो नहीं मिलते हैं। और जब यही जांच तमिलनाडु में होती है तो वहां पता चलता है कि इसमें हानिकारक तत्व हैं जिनकी वजह से बच्चों की मौत हुई। और जब तमिलनाडु लैब की रिपोर्ट सामने आई तो स्पष्ट हो गया कि सिरप में जहर मिला हुआ था। फिर तमिलनाडु और केरल के बाद मध्य प्रदेश में भी इस कोल्ड ड्रिप कफ सिरप को और उसके उपयोग पर, उसके बिक्री पर रोक लगा दी गई और कंपनी के अन्य उत्पादों पर भी रोक लगा दी जाती है। लेकिन सवाल यह है कि इतने दिन क्यों लगे, पहले सैंपल की जांच क्यों नहीं की गई और बच्चों की मौत के बाद ही क्यों जागे? और सबसे जरूरी सवाल कि इतना खतरनाक सिरप आखिर बाजार में आया कैसे? कैसे इसका अप्रूवल दे दिया गया? यह लापरवाही नहीं बल्कि एक आपराधिक उदासीनता है, क्योंकि इससे बच्चों की जान गई है, उन मासूमों की जान गई है जिनको यह भी नहीं पता कि वो कौन से सिरप पी रहे हैं, कौन सी दवा ले रहे हैं। ना ही उनके पेरेंट्स को पता होता है, क्योंकि वो हमें तो कहते हैं ना कि डॉक्टर भगवान होता है। और डॉक्टर ने जो दवा दी, जो भी दवा लिखी, हम बिना सोचे समझे अपने बच्चे को देते हैं, खुद भी उसका सेवन करते हैं। क्यों? क्योंकि हमें डॉक्टर पर भरोसा होता है। और इन बच्चों को बचाने की उम्मीद में कई परिवारों ने अपनी पूरी जिंदगी की जमा पूंजी झोंक दी। किसी ने खेत गिरवी रखे, किसी ने सोने के गहने बेचे और किसी ने रिश्तेदारों से कर्ज तक लिया। और जब बच्चा नहीं बचा तो सरकार ने मुआवजा घोषित किया 4 लाख रुपए का। क्या कोई भी रकम एक मां की खाली गोद भर सकती है क्या? यह मुआवजा नहीं, जिम्मेदारी से बचने का एक रास्ता है, क्योंकि कोल्ड ड्रिप सिरप की वजह से हुई मौत कोई पहला मामला नहीं था। इससे पहले भी डीजी जहर कई मासूमों की जान ले चुका है। और यह बात अभी चर्चा में है जब मामला राजस्थान में आया, मध्य प्रदेश में आया और देश के कुछ हिस्सों में। लेकिन इससे पहले भी यही जहर कई मासूमों की जान ले चुका है। और इससे पहले मामला आया था साल 2022 में गाम्बिया में, जहां 70 बच्चों की मौत दूषित कफ सिरप में डीजी मिले होने की वजह से हुई थी। और वहीं हमारे देश में जम्मू एंड कश्मीर, जम्मू में साल 2020 में 17 बच्चों की मौत हुई थी। और वह 17 बच्चों की मौत इसलिए क्यों हुई थी? क्योंकि वहां भी कफ सिरप जो इस्तेमाल किया गया था उसमें डीजी मिला हुआ था। और उत्तराखंड, हिमाचल, राजस्थान, महाराष्ट्र जगह बदलते गए, लेकिन जहर वही थी। हर बार कंपनियां बच गई, अफसरों का ट्रांसफर हो गया और मौतें सिर्फ आंकड़ों में बदल गई। वही अब जब ये पूरा मामला तेजी से चर्चा में है, सवाल उठ रहे हैं, तो अब उत्तर प्रदेश सरकार ने इस सिरप पर पूरे राज्य में बैन लगा दिया है और आदेश दिया कि सभी अस्पतालों और दुकानों से इसकी बोतलें जब्त की जाएं और लखनऊ की लैब में इसकी जांच करवाई जाए। साथ ही इसका आयात और निर्यात पर भी रोक लगा दिया गया है। और मध्य प्रदेश सरकार ने इस मामले में बड़ी लापरवाही मानते हुए ड्रग कंट्रोलर दिनेश मौर्य को ट्रांसफर कर दिया और 3 अधिकारियों को सस्पेंड कर दिया। राज्य सरकार ने सिर्फ इस सिरप की नहीं बल्कि उसे बनाने वाली कंपनी और बाकी दवाओं की बिक्री पर भी रोक लगा दी है। और इसके अलावा राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग यानी कि NHRC ने मध्य प्रदेश और राजस्थान और उत्तर प्रदेश सरकारों से जवाब मांगा है कि इतनी बड़ी लापरवाही कैसे हुई। और देश के और भी कई राज्यों में इस सिरप पर बैन लगाया जा चुका है। ये पूरे मामले दिखाती हैं कि हमारी दवा जांच व्यवस्था में बड़ी कमी है और जरूरत है समय पर और सख्त कार्रवाई करने की। लेकिन सबसे जरूरी सवाल यह भी है कि इसका जिम्मेदार कौन है? क्या डॉक्टर हैं जिन्होंने बिना क्वालिटी जांच के सिरप लिखा, जिन्होंने बताया कि ये सिरप आपको लेना चाहिए, या फिर फार्मा कंपनियां जिन्होंने बिना प्रॉपर टेस्टिंग के जहर को बोतलों में पैक कर दिया, या फिर वो मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव जिसका लक्ष्य सिर्फ टारगेट पूरा करना होता है, या फिर ड्रग कंट्रोल अथॉरिटी जिसने बाजार में बिक रहे सिरप की क्वालिटी नहीं जांची, या फिर सबसे बड़ा जिसकी जिम्मेदारी बनती है वो है IMA यानी कि इंडियन मेडिकल एसोसिएशन, जिसकी चुप्पी सबसे ज्यादा खतरनाक रही। क्या IMA का काम सिर्फ सेमिनार और विज्ञापन तक सीमित है? क्योंकि सही दवा बाजार में उतारे, वह सभी जरूरी मानकों को पूरा करता हो और लोगों के लिए नुकसानदायक न हो, यह सब भी सुनिश्चित करना यह IMA की ही जिम्मेदारी है। तो ऐसे में यह दवा क्यों मार्केट में उतरती है? आखिर ये दवा मार्केट में आई कैसे? अगर IMA ने अपनी सभी जिम्मेदारियां पूरी की और उन्होंने चेक किया कि यह दवा सभी मानकों पर खरा उतरती है, यह एक जरूरी सवाल है। क्योंकि यही सवाल वेब सीरीज पिल में भी उठाया गया था। वेब सीरीज पिल जिसकी मैंने चर्चा की थी शुरुआत में, उस सीरीज में यही दिखाई गई थी कि कैसे जो बड़ी बड़ी फार्मा कंपनियां हैं किसी दवा को
उसकी दवा की जो पूरी टेस्टिंग नहीं होती है, वो सभी मानकों पर खरा नहीं उतरती है, कैसे बड़े बड़े अधिकारियों को पैसे खिलाकर उसे मार्केट में उतार दिया जाता है ट्रायल के लिए, और उसके बाद कई लोगों की जान जाती है। और ठीक कुछ ऐसा ही हो रहा है अब राजस्थान में, मध्य प्रदेश में और हमारे देश के कई राज्यों में। इस वेब सीरीज में एक संवाद था। वो संवाद क्या था? बहुत ही जरूरी संवाद था कि कभी कभी सिस्टम को हिलाने के लिए लाशें गिननी पड़ती हैं। और आज जब हम छिंदवाड़ा लेकिन इतने मासूमों की मौत सिर्फ आंकड़ा नहीं है, यह हर उस नागरिक के लिए चेतावनी है जो आज चुप है। तो इसलिए वक्त है डॉक्टरों से सवाल करने का, सरकार से जवाब मांगने का और दवा कंपनियों को जवाबदेह ठहराने का और खुद को, अपने परिवार को जागरूक बनाने का। क्योंकि एक सिरप था, एक चम्मच जिंदगी बचाने के लिए दिया गया था, लेकिन वो मौत बन गया। अब सवाल ये नहीं कि किसकी गलती थी, सवाल ये है कि अगला कौन होगा। और अगर आप चाहते हैं कि वो आपका बच्चा ना हो तो जागिए, सवाल पूछिए, क्योंकि पिल अब स्क्रीन पर नहीं बल्कि हमारी आपकी जिंदगी में चल